وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرحمن الرحيم قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الحمد لله آج ہمارے درس کا تیسرا دن ہے. گزشتہ کل اسم اعظم لفظ جلالہ اللہ کے بارے میں کچھ باتیں پیش کی گئی تھی. لفظ اللہ کی اہمیت قرآن مجید میں اس کا لفظ اللہ کا لغوی معنی اور اصطلاحی معنی کیا ہے, اس کی تعریف ڈیفینیشن کیا ہے وہ بھی بیان کیا گیا تھا, اور لفظ اللہ کی عظمت و احترام کے بارے میں بھی آخر میں دو واقعات ذکر کیے تھے. آج بھی اسی موضوع کو آگے بڑھانا ہے. اسم اعظم کے بارے میں بھی کل بات ہو گئی تھی. چونکہ یہ اللہ کا ذاتی نام ہے جس کو عالم بھی کہتے ہیں, نام نامی کہتے ہیں, اور باقی سارے صفاتی نام اسی نام میں شامل ہے, اس لیے سب سے زیادہ عظیم نام, سب سے بڑا نام یہی ہے. تو اسی کے بارے میں تھوڑی تفصیل بھی ہمیں معلوم ہو جائے تو جب بھی یہ نام ہم لیں گے تو انشاءاللہ ایک مزہ آ جائے گا, عظمت دل میں ہوگی. اس مبارک مہینے کی برکت سے, آج جمعہ کے مبارک دن کی برکت سے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس نام کو ہمارے دلوں میں بسا دے, یہ نام ہمارے دلوں پر چھا جائے, اس نام کی عظمت ہمارے دل و دماغ میں رچ بس جائے, اور ہمارا پورا وجود اللہ کے اس مبارک لفظ اور نام کے پیچھے فنا ہو جائے. لفظ اللہ یہ کائنات کی روح ہے. روح جس طرح انسان کے جسم میں اگر نہ ہو تو جسم بیکار ہو جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے, فنا ہو جاتا ہے, اسی طرح یہ کائنات جو چل رہی ہے, سورج اپنے وقت پر نکلتا ہے, چاند اپنے وقت پر آتا ہے, رات دن کا نظام چلتا ہے, بارش کا, سردی اور گرمی کا, انسانوں کا, جانوروں کا جو نظام چل رہا ہے, یہ سب کا سب جسم کے درجے میں ہے, اور لفظ اللہ اس کی روح ہے. حدیث شریف میں ہے, مسلم شریف کی روایت ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں, لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الارض الله الله, قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ روئے زمین پر کوئی بھی اللہ اللہ کہنے والا نہ رہے. یعنی جب کوئی اللہ اللہ کہنے والا نہیں رہے گا تب قیامت قائم ہوگی. تو جب تک اللہ کا یہ نام چل رہا ہے وہاں تک کائنات قائم ہے. جب اللہ کا یہ مبارک نام دنیا سے ختم ہو جائے گا, یعنی دنیا میں سب کے سب کافر اور بدتر لوگ آ جائیں گے, شرار الناس ہوں گے, بدترین لوگ ہوں گے, اس وقت اللہ تعالیٰ قیامت کو قائم فرمائیں گے. تو معلوم ہوا کہ لفظ اللہ اس کائنات کی روح ہے, اسی کے دم سے کائنات چل رہی ہے. اس لیے اللہ اللہ کہنے والوں کو کوئی معمولی نہ سمجھے, یہ کائنات کی روح ہے, یہ کائنات کی باغ ڈور اسی کے ذریعے سے چل رہی ہے. جب کوئی اللہ اللہ کہنے والا نہیں رہے گا, اللہ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا, تو پھر اللہ تعالیٰ اس کائنات کو تہس نہس کر دیں گے, تباہ و برباد کر دیں گے, ختم کر دیں گے. تو یہ کائنات کی روح ہے لفظ اللہ. اس کے بعد دوسری بات ہے کہ لفظ اللہ کی تاثیر کیا ہے, اس کا اثر کیا ہوتا ہے. کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں جو صرف ظاہری آنکھوں سے دیکھتے ہیں, اور کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو باطنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں, دل کی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. اس کائنات کی بے شمار چیزیں ایسی ہیں جو آنکھوں سے نظر نہیں آتی,
दिल की आंखों से नजर आती है। हम सांस ले रहे हैं, हवा हमारा आजू बाजू है, लेकिन हमें नजर नहीं आ रही, लेकिन मानते हैं। इसी तरह इस कायनात की बहुत सारी चीज़ें हमारी आंखों से ओझल हैं। हमारी ये हवास, हमारा कान, हमारी जबान, हमारी सुनने की ताकत, दिल और दिमाग इसको महसूस नहीं करते, फील नहीं करते, लेकिन उन चीज़ों की एक हकीकत है जिसको गैब कहते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने उन चीज़ों की हमें खबर दी है, तो उस पर ईमान लाना ज़रूरी है। अगर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के इरशादात की रोशनी में हम लफ्ज़ अल्लाह की तासीर देखें तो अक्ल हैरान है। अल्लाह हमें इस पर यकीन भी अता फरमाए, इसको समझने की भी तौफीक दे और उस पर अमल की भी तौफीक अता फरमाए। चुनांचे लफ्ज़ अल्लाह यह है कि शैतान के असरात को ख़त्म कर देती। लफ्ज़ अल्लाह जहाँ कहीं आता है वहाँ से शैतानी असरात को ख़त्म कर देता है, शैतान को वहाँ जगह नहीं रहती। इसीलिए कुरान मजीद में है, इस्तहवज़ अलैहिम फअनसाहुम ज़िक्र अल्लाह। शैतान जब किसी इंसान पर गालिब आता है तो सबसे पहला काम ये करता है कि उसे अल्लाह का ज़िक्र भुला देता है। इसलिए कि जैसे ही लफ्ज़ अल्लाह ये ज़िक्र आता है वहाँ शैतान को कोई अमल दखल नहीं रहता, उसको कोई मौका ही नहीं रहता कि वहाँ ठहर सके। लफ्ज़ अल्लाह की बहुत बड़ी तासीर यह है कि शैतान को दूर कर देता है, शैतान को भगा देता है। हदीस शरीफ में ये मज़मून और भी तफसील से आया है। चुनांचे रिवायतों में है कि अल्लाह ताला ने हर इंसान के साथ एक शैतान लगाया है, उसका काम है दिलों में वसवसे डालना, दिलों में बुरे ख्यालात डालता है। चुनांचे रिवायतों में कि जिस तरह सांप अपनी सूंड निकाल कर तैयार रहता है किसी को डंक मारने के लिए, इसी तरह शैतान भी इंसान के दिल के पास इसी तरह अपना डंक निकाल के बैठा रहता है मौके की तलाश में। जहाँ इंसान जिक्र से गाफिल होता है वो कोई वसवसा और ख्याल डाल देता है, और जैसे ही इंसान अल्लाह का जिक्र करता है शैतान पीछे हट जाता है। इसीलिए उसको खन्नास कहते हैं, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। वो वसवास है, बहुत ज़्यादा वसवसे डालने वाला, और खन्नास है बहुत ज़्यादा पीछे हटने वाला, यानी जैसे ही अल्लाह का नाम आता है वो वहाँ से पीछे हट जाता है। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारा दिल शैतानी वसाविस से, गंदे ख्यालात से, नेगेटिव थिंकिंग से पाक रहे, तो हमें जिक्र की कसरत करनी चाहिए। जितना अल्लाह का जिक्र होगा, लफ्ज़ अल्लाह जितना जिक्र किया जाएगा इतना शैतान वहाँ से दूर भागेगा। तो शैतान से मुकम्मल हिफाजत का ज़रिया अल्लाह का नाम है। चुनांचे रिवायतों की हमें हुक्म दिया कि कुल्लु अम्रिन ज़ीबालिन ला युब्दा फीहि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फहुवा अख्ता, औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। हर वो काम जो बिस्मिल्लाह के बग़ैर किया जाए, यानी अल्लाह का नाम लिए बग़ैर किया जाए, वो काम अधूरा रहता है, नाकिस रहता है, बरकतों से खाली रहता है। तो हमें तालीम ये दी गई कि हम हर काम के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ें, यानी अल्लाह का नाम लें, अल्लाह के नाम से वो काम शुरू किया जाए, अल्लाह के ज़िक्र से अपना हर काम शुरू किया जाए, दीनी उमूर हों या दुनियावी काम। चुनांचे रिवायतों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खाना हो तो बिस्मिल्लाह पढ़ कर खाओ, पीना हो तो बिस्मिल्लाह यानी अल्लाह का नाम लेकर पियो। जब आदमी बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना खाता है तो उस खाने में से शैतान का हिस्सा ख़त्म हो जाता है, शैतान के असरात उससे ख़त्म होते हैं। और अगर कोई आदमी बग़ैर बिस्मिल्लाह के अल्लाह का नाम लिए बग़ैर खाना शुरू कर देता है तो शैतान भी उसके खाने में शरीक होता है, खाने की बरकत ख़त्म हो जाती है। रिवायतों में इसके वाक़ियात हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तरखान पर तशरीफ़ फरमाए, आपके साथ कुछ सहाबा भी हैं, और खाना शुरू हुआ। सहाबा फरमाते कि इतना बरकती खाना था, अचानक एक ग़ुलाम आया और उसने खाना शुरू किया और बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा। सहाबा फरमाते खाने के आखिर में बरकत बिल्कुल नहीं थी, बल्कि बाज़ रिवायतों में तो वाक़िया इस तरह भी आया है कि आप खाने के लिए बैठे हुए हैं, सहाबी भी आपके साथ है, अचानक तेज़ी से दौड़ता हुआ एक ग़ुलाम आया और खाने पर हाथ बढ़ाने लगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हाथ पकड़ लिया।
फिर एक बांदी आई, वो खाने के लिए आगे बढ़ने लगी, आपने उसका भी हाथ पकड़ लिया। और फिर सहाबा से फरमाया कि शैतान इनके जरिए से खाने में हिस्सा लेना चाहता था, खाने की बरकत खत्म करना चाहता। इस वक्त शैतान के हाथ मेरे हाथों में है। इससे अंदाजा लगाइए कि लफ्ज़ अल्लाह जैसे ही आए वहां से शैतान खत्म। और रिवायत में है, जब आदमी खाने के लिए बैठता है और बिस्मिल्लाह पढ़ता है तो शैतान ऐलान करता है कि इस घर में तुम्हारे लिए खाने का कोई इंतज़ाम नहीं। तो अल्लाह का नाम आया और वहाँ से शैतान रफू चक्कर हुआ। अल्लाह का नाम आते ही बेबरकती ख़त्म हो जाती है, नहुसत ख़त्म हो जाती है और बरकत उसमें आ जाती है। तबारक अस्मुक, अल्लाह का नाम ही बड़ा बाबरकत है। जहाँ वो लिया जाता है वहाँ बरकतों का नुजूल होता है, बरकतें उतरती हैं, बेबरकती और नहुसतें ख़त्म हो जाती हैं। तो ये लफ्ज़ अल्लाह की तासीर खाने पीने में। रिवायत में है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, घर का दरवाज़ा बंद करना, घर में दाखिल हो तो अल्लाह का नाम लेकर आओ, सलाम करके आओ और बिस्मिल्लाह पढ़कर दरवाज़ा बंद करो। रिवायत में है कि जब कोई आदमी अपने घर में दाखिल होता है और बिस्मिल्लाह पढ़ के अल्लाह का नाम लेकर फिर वो दरवाज़ा बंद करता है तो शैतान ऐलान करता है, ला मबीत लकुम, इस घर में तुम्हारे लिए रात गुजारने की कोई जगह नहीं, दूसरी जगह तलाश कर। हज़रत मुफ्ती सईद साहब नवरल्ला मरकदहू ने यह बात लिखी है कि आदमी के घर में तो बहुत सारे दरवाजे होते हैं, आगे भी होता है, पीछे भी होता है, खिड़कियाँ भी होती हैं, और शैतान को आने के लिए कौन से दरवाजे की ज़रूरत है। लेकिन अल्लाह के नाम की यह है कि ना पढ़कर दरवाज़ा बंद किया तो हमें नज़र नहीं आता, लेकिन उस दरवाजे पर एक निशान अल्लाह की तरफ से लगा दिया जाता है जो शैतान को नज़र आता है। लिहाजा वो निशान दिखकर ही शैतान वहां से चला जाता है, अंदर दाखिल होने की कोशिश ही नहीं करता। और फिर किसी दरवाजे से, किसी खिड़की से, आपने फरमाया कि अगर कोई बर्तन है जिसमें आपने दूध पानी या कोई खाने की चीज रखी हुई है तो उसको बिस्मिल्लाह पढ़कर ढांको, उस पर ढक्कन लगाना है तो बिस्मिल्लाह पढ़कर ढक्कन रखो, शैतान उसमें दाखिल नहीं हो सकता, उस खाने को बिगाड़ेगा नहीं, अपने असरात उसमें नहीं छोड़ेगा। बिस्मिल्लाह पढ़ के खाने के बर्तन को ढांक दिया करो। अगर कुछ ना हो, ढांकने के लिए बर्तन, ढांकने के लिए ढक्कन ही है, तो फरमाया कि कोई लकड़ी है या इस तरह की कोई कलम है वो ग्लास के ऊपर, बर्तन के ऊपर बिस्मिल्लाह पढ़कर रखना, की बरकत ये होगी कि शैतान अपना असर उसमें नहीं दाखिल कर सकेगा। ये अल्लाह के नाम की बरकत है। और एक रिवायत में फरमाया कि इंसान कपड़े तब्दील करता है तो शैतान तो हर जगह मौजूद रहता है। हम कपड़े तब्दील करते हुए इंसानों से अपने आप को छुपाते हैं, दरवाज़ा बंद कर लेते हैं, गुसल खाने में होते हैं भाई, किसी इंसान की नज़र ना पड़े, लेकिन शैतान तो हर जगह मौजूद होते हैं। तो उनसे अपने आप को छुपाने के लिए, अपना जिस्म वो ना देख पाए उससे छुपाने के लिए भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारे सतर और शयातीन की निगाहों के दरमियान पर्दा अल्लाह का नाम है। यानी जो आदमी बिस्मिल्लाह पढ़कर अपने कपड़े उतार है तो शैतान सर फोड़ के मर जाए, लेकिन वो हमारे सतर को नहीं देख सकता। कितना बड़ा हिफाजती हिसार अल्लाह ने दिया, अल्लाह के नाम में कितनी बरकत। लिहाजा इसी तरह एक रिवायत में आपने ये भी फरमाया कि मियाँ शैतान इंसान के हर काम में शरीक होता है, यहाँ तक कि मियाँ भी तन्हाई की मुलाकात करे उसमें भी वो शरीक होकर हिस्सा लेता है। लिहाजा तुम में से कोई आदमी जब अपनी बीवी के साथ हमबिस्तरी करने जाए तो उसको चाहिए कि बिस्मिल्लाह पढ़े, यानी अल्लाह का नाम ले, तो अल्लाह के नाम की बरकत ये होगी कि शैतान का असर ख़त्म हो जाएगा, शैतान उस काम में शरीक नहीं हो सकेगा। और इसके ज़रिए से जो औलाद होगी अल्लाह उस औलाद को भी शैतानी असरात से महफूज रखेंगे। तो हर जगह हमें बिस्मिल्लाह, वुज़ू के शुरू में बिस्मिल्लाह सिखाएंगे। बाज़ रिवायतों में फरमाया ला वुज़ू लिमन लम युसम्मी, जो बिस्मिल्लाह ना पढ़े वुज़ू के शुरू में उसका तो गोया वुज़ू ही नहीं। तो हर इबादत के शुरू में हमें बिस्मिल्लाह पढ़नी। इससे आगे बढ़िए, आप रोज़ाना गोश्त खाते हैं, आमतौर पर जानवर ज़बह करते हैं, अगर बिस्मिल्लाह पढ़कर जानवर ज़बह किया गया तो ये जानवर खाना आपके लिए हलाल है, इसका गोश्त के लिए हलाल हो गया। और अगर बग़ैर बिस्मिल्लाह के, अल्लाह का नाम लिए बग़ैर, या किसी बुत का नाम पर या किसी और किया गया तो गोश्त तक हलाल नहीं रहता। ये अलग बात है कि अगर कोई भूल से बिस्मिल्लाह पढ़ना छोड़ दे और भूल ही गया
बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ सका और ज़बह करने वाला मुसलमान है तो हमारे यहाँ उसका ज़बीहा, उसका ज़बह किया हुआ जानवर भी हलाल है, लेकिन बिस्मिल्लाह पढ़ने की ताकीद फरमाई। तो अल्लाह के नाम से जानवर हलाल, यहाँ तक कि मियाँ बीवी जो एक दूसरे के लिए हलाल होते हैं वो भी अल्लाह के नाम से। वस्तहललतुम फुरूजहुन्ना बिस्मिल्लाह औ कमा क़ाल अलैहिस्सलाम, कि तुमने उनकी शर्मगाहों को हलाल किया अल्लाह के नाम से। तो मालूम हुआ कि अल्लाह के नाम की तासीर इतनी ज़्यादा है कि वो जहाँ आए वहाँ से शैतान के सारे असरात ख़त्म हो जाते हैं। इसलिए आज से हम नियत करें कि अपने हर काम के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे तो शैतान के असरात से वो काम महफूज हो जाएगा, बेबरकतियाँ ख़त्म हो जाएगी। ख़वातीन से दरख्वास्त है कि अपने घर में पकाते हुए बिस्मिल्लाह पढ़ें, उसके अच्छे असरात खाने वालों के अंदर सिरायत करेंगे, दाखिल होंगे। अपने घर में जब कोई बर्तन खोले बंद करें बिस्मिल्लाह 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 हर काम के शुरू में, तो उन बर्तनों की भी हिफाजत होगी। शयातीन, आपको मालूम नहीं, रिवायतों से बात साबित है कि घर के अनाज में भी शैतान चोरी करता है, हदीस शरीफ में वाकयात मौजूद है। लिहाजा बिस्मिल्लाह पढ़ के अपने घर के डब्बे बंद करें, अपने घर के कबाट बंद करें। बहुत सी मरतबा घरों में से पैसों की चोरी हो जाती है, लॉकर में रखे थे अंदर से पैसे गायब, सोने के जेवरात रखे हुए थे चंद दिन के बाद मिलते ही नहीं। तो बहुत सी मरतबा तो इंसान चोरियाँ करते हैं लेकिन बाज़ मरतबा शयातीन भी चोरियाँ करते हैं। तो बिस्मिल्लाह की बरकत से उनका हाथ वहाँ तक जा ही नहीं सकता, अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए। इसलिए ये नाम तो इतना बरकत वाला है, उलमा फरमाते हैं कि ये तो नाम हर बंद दरवाजे को खोलने की चाबी है, हर बंद दरवाजे को खोलने की चाबी है। जहाँ कम चीज़ पर पढ़ा जाए अल्लाह इसको ज़्यादा कर देते हैं। तो इस नाम को हमें हर जगह लेना है, यानी बिस्मिल्लाह पढ़नी है। इसीलिए हमें तालीम दी गई, कुरान मजीद की इब्तिदा भी अल्लाह के नाम से बिस्मिल्लाह से है। लिहाजा अपने हर काम के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ना है। अल्लाह हमें इस नाम को पढ़ना सिखा दे कि नाम किस तरह पढ़ा जाता है, ये भी सीखने की चीज़ है। हम पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह लेकिन दिल में कुछ अजमत नहीं होती, एहतराम नहीं होता। लिहाजा अल्लाह ताला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े कि उसमें हमें खुद महसूस हो कि बरकत आए। एक सरसरी पढ़ लेना अलग चीज़ है और अजमत के साथ, मोहब्बत के साथ, एहतराम के साथ पढ़ना एक अलग चीज़ है। अब इसके बाद हम ये देखेंगे कि ये अल्लाह का माना तो हमने समझ लिया अल्हम्दुलिल्लाह, जितना समझ में आ सका जितना हम समझा सके। अब हमें इस नाम के बारे में हमारे ऊपर क्या जिम्मेदारी आयद होती है, हमारे ऊपर क्या वाह है इसके बारे में। जब इस नाम को समझ लिया तो उलमा फरमाते हैं कि बंदे का वजीफ़ा, बंदे की जिम्मेदारी इस नाम से मुतालिक चार चीज़ें हैं। नंबर एक इबादत, इसलिए कि इलाह से बना है और इलाह के माना ही इबादत के हैं और इलाह के माना माबूद के हैं। तो हमारा हिस्सा इस नाम में से ये है कि जब ये नाम का माना मालूम हो गया तो अब सारी इबादतें सिर्फ अल्लाह के लिए हो, तौहीद, एक अल्लाह की इबादत, उसके अलावा किसी को माबूद, उसके अलावा किसी की इबादत ना करें, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत हम करने वाले बने। और इखलास की, सिर्फ एक अल्लाह के लिए अमल हो, जिसको इखलास कहते हैं। तो इस नाम का सबसे पहला असर हमारे ऊपर ये आना चाहिए कि तौहीद मजबूत हो जाए और हर काम में इखलास पैदा हो जाए। इसलिए कि इबादत का मुस्तहिक वही है, जिसके लिए कोई इबादत पेश की जाए उसका मुस्तहिक अल्लाह है, उसके अलावा कोई इबादत का मुस्तहिक नहीं है। सारी कमालात उसी के पास है, सारे ऐब से पाक उसी की ज़ात है, तो फिर इबादत भी उसी की जाएगी। तो ये हमारी सबसे पहली जिम्मेदारी है कि हम अल्लाह ही की इबादत करें, यानी तौहीद इख्तियार करें, और नंबर दो उसके साथ इखलास के साथ हर अमल करने वाले बने। ये पहला हमारा वजीफ़ा है, हमारी जिम्मेदारी है। दूसरा वजीफ़ा इस नाम के ताल्लुक से महब्बत है, यानी इस नामाना मालूम होने के बाद हमारे दिलों में अल्लाह की महब्बत सिरायत कर जाए, अल्लाह की महब्बत जोश मारने लगे। ये इस नाम का दूसरा वजीफ़ा और दूसरा हक है कि हमारे दिलों में इस नाम की महब्बत कूट कूट कर भरी हुई हो, नाम की भी महब्बत। आदमी को जब किसी की ज़ात से मोहब्बत होती है तो उसके नाम से भी मोहब्बत होती है। दुनिया में
आपने इश्क़ मजाजी में देखा होगा कि आदमी जिससे मोहब्बत करता है उसका नाम लिखवाता रहता है, अपने हाथ पर उसका नाम लिखता है। शादी ब्याह के मौके पर देखा होगा नाम का पहला हर्फ लेकर दिल बना दिए जाते हैं कि ये मोहब्बत इसकी इससे है। जगह जगह उसका नाम लिखवाया जाता है, कहीं कलम पर लिखवाते हैं, कहीं किचन पर लिखवाते हैं, कहीं कापियों के सफ़ात भर डालते हैं। पता नहीं दुनिया की नाजायज़ मोहब्बतों में लोग क्या करते हैं। तो अल्लाह ही इस काबिल है कि उससे सच्ची मोहब्बत की जाए, बाकी सारी मोहब्बतें उसके ताबे हैं। तो इस नाम का दूसरा हक ये है कि उससे मोहब्बत की जाए, जैसे कल मैंने जिक्र किया था कि इस नाम में ही यह मन मोहन यानी दिल को मोहने वाला ये नाम है अल्लाह ताला। तो हमारे दिल उसकी मोहब्बत में रंग जाए, इसकी मोहब्बत का रंग दिलों पर चढ़ जाए। और अल्लाह के बंदों ने कैसा मोहब्बत से उसका नाम लेकर दिखाया, बुजुर्गों ने इसको अशआर में बयान किया। एक शायर कहते हैं, अल्लाह अल्लाह कितना प्यारा नाम है, आशिकों का मीना और जाम है। यानी जिस तरह एक शराबी आदमी शराब का जाम पीकर मस्त होता है और उसके ऊपर एक वजद की कैफियत तारी होती है, उस तरह का नशा सवार होता है, इसी तरह अल्लाह से मोहब्बत करने वाले जो लोग, अल्लाह हम सबको बनाए, अल्लाह से मोहब्बत करने वाले जो लोग हैं उनके ऊपर भी लफ्ज़ अल्लाह सुनकर एक ख़ास मस्ती की कैफियत पैदा होती है, उनके दिल में एक वजद आता है, अल्लाह का नाम सुनकर एक जोश पैदा होता है। फरमाया अल्लाह अल्लाह कितना प्यारा नाम है, आशिकों का मीना और जाम है। एक फारसी शायर कहते हैं, अल्लाह अल्लाह ईंचे शीरी अस्तना शीरो नाम है। इस नाम में इतनी मिठास है, इतनी हलावत है, इतनी शीरीनी है कि जब ये नाम मैं अपनी जबान से लेता हूँ तो यूं महसूस होता है कि मेरे पूरे वजूद में चाशनी और मिठास और शीरीनी ऐसे सिरायत कर गई जैसे दूध में शक्कर मिलाई जाए और अगर घोल दिया जाए तो दोनों को अलग नहीं कर सकते, पूरा दूध मीठा हो जाता है शक्कर डालने की वजह से। तो मेरा जिस्म गोया पूरा बदमजा था, लेकिन जैसे ही अल्लाह का नाम आता है इस पूरे वजूद में मिठास और चाशनी और हलावत और शीरीनी सिरायत कर जाती है, वह मेरा पूरा वजूद मीठा हो जाता है। ये चीज़ ऐसी ये महसूस होती है, अल्लाह ताला हमें भी इसका ज़ौक़ अता फरमाए। और किसी ने तो यूँ कहा, कितनी तस्कीन वाबस्ता है तेरे नाम के साथ, कितनी तस्कीन वाबस्ता है तेरे नाम के साथ कि नींद कांटों पर भी आ जाती है आराम के साथ, नींद कांटों पर भी आ जाती है आराम के साथ। तो अल्लाह का नाम मोहब्बत के साथ लेना है, प्यार से लेना है। बच्चा अगर मोहब्बत से अपने अब्बा को पुकारे, आपको कितना प्यार आता है। बच्चा मोहब्बत से अम्मी कहे, माँ को कितना प्यार आता है। बाप बार बार पूछता है अपने छोटे बच्चों से, अब्बा बुलवाना पसंद करता है, बार बार पूछता है किसका बेटा है, किसकी बेटी है, वो कहता है अब्बा अब्बा। बाप को मज़ा आता है, उसके अंदर एक ख़ास तरह की फरहत सुरूर और खुशी पैदा होती है। इसी तरह जब हम अल्लाह का नाम मोहब्बत से लेते हैं, प्यार से लेते हैं, तो अल्लाह ताला कितने खुश हों। इसलिए इस नाम का दूसरा वजीफ़ा यह है कि इस नाम को मोहब्बत के साथ लिया जाए, इस नाम की मोहब्बत दिल में हो, इसको लिखने में मज़ा आए, इसको बोलने में मज़ा आए, इसको पढ़ने में और सुनने में मज़ा आए, अल्लाह के नाम की तारीफ सुनकर हमें खुशी हो। एक बुज़ुर्ग के बारे में लिखा है कि वो अपने पास उस ज़माने में चॉकलेट नहीं हुआ करती थी, गुड़ की डलिया अपने डलिया निकाल कर उसके मुँह में डाल देते। किसी ने पूछा, हजरत आप ऐसा क्यों करते हैं। पर मैं जिसने मेरे महबूब का नाम लिया मैं उसका मुंह मिठाना, ये मोहब्बत होती है। तो दूसरा इसका तकाजा इस नाम का ये है कि हमारे दिलों में अल्लाह की, अल्लाह के नाम की मोहब्बत कूट कूट कर भर जाए। तीसरा इसका तकाजा और वजीफा ये है कि इस नाम की अजमत हमारे दिलों में आए। हजरत थानवी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, हज़ार बार बोशम, एक शायर ने शेर कहा, हज़ार बार बोशम दहन ज मुश्क व गुलाब हनोज नामे तन क्रिस्त। यानी मैं मुश्क और गुलाब जैसी खुशबूदार चीज़ों से अपना मुंह एक हज़ार मरतबा धोऊं और फिर आपका नाम लूं, तब भी आपका नाम लेना मेरे नज़दीक तो कमाल की बेअदबी है। तो अल्लाह का नाम इतना अजीम है कि हम अपनी गंदी ज़बान से ना ले सकते, लेकिन उस मालिक ने करम फरमाया, इस गंदी जबान से अपना नाम लेने की हमें इजाज़त दी, बल्कि हुक्म दिया, उज़्कुरुल्लाह अल्लाह का जिक्र करो।
और इसकी बरकत से हज़रत थानवी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि जो आदमी लफ्ज़ अल्लाह का कसरत से ज़िक्र करता है तो अल्लाह ताला उसकी ज़बान को भी पाकीज़ा बना देते हैं। इस नाम की बरकत से ज़बानें पाकीज़ा हो जाती हैं। जिस दिल पर यह नाम आता है वो दिल पाकीज़ा हो जाता है, जिस जगह पर यह नाम आता है वो जगह पाकीज़ा हो जाती है। अल्लाह पाक है, उसका नाम भी पाक है, उसका असर यह है कि वह पाकीज़गी ले आती है, नफ्स का तज़किया ये पहले बिठाई जाए। और जितनी अजमत होगी इसी के बकदर फायदा होगा। अल्लाह का नाम जितना अजमत से लिया जाएगा इतना ही उसका फ़ायदा और उसका असर जाहिर होगा। जो असरात मैंने अभी ऊपर जिक्र किए, जितनी अजमत दिल में होगी और अजमत के साथ ये नाम लिया जाएगा तो उतने ही उसके फवाइद जाहिर होंगे। हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु का वाकया है, रूम के बादशाह ने हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के पास पैगाम भेजा कि मैं सब दर्द बड़े बड़े हकीमों से इलाज करवाया लेकिन मेरा दर्द ख़त्म नहीं होता, आप कुछ बताइए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक टोपी उसके पास भेजी और कहा कि इस टोपी को पहन लो तो आपके सर का दर्द ख़त्म हो जाए। चुनांचे उसने जैसे ही टोपी अपने सर पर रखी दर्द ख़त्म। जब वो टोपी सर से निकालता तो फिर दर्द शुरू हो जाता, फिर टोपी सर पर रखता तो दर्द ख़त्म हो जाता। उसने कहा ये टोपी में है क्या, तहकीक की, तलाश की, जस्तजू की। उसने पूरी टोपी खुलवाई तो टोपी के अंदर एक कागज़ रखा हुआ था, इस पर लिखा हुआ था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके दिल पर इसका इतना असर हुआ कि जिस अल्लाह के नाम में इतनी तासीर है कि उसके रखते ही सर का दर्द ख़त्म हो सकता है, तो इस दीन को अपनाने से तो गोया पूरे तमाम दर्द ही ख़त्म हो जाएंगे। उसने ईमान कबूल किया। ये लफ्ज़ अल्लाह में तासीर क्यों थी, इसलिए कि भेजने वाले हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु का दिल अल्लाह की अजमत से कैसा लबरेज़ होगा हम तो सोच भी नहीं सकते। तो जितनी अजमत होगी उतना अल्लाह ताला के नाम का ये असर होगा, बोलने वाले में, कहने वाले में, लिखने वाले में जितनी तासीर होती है उतना असर उसकी तहरीर में, उसकी तकरीर में और उसकी लिखी हुई चीज़ों में आता है। एक और वाक़िया इमाम राज़ी रहिमहुल्लाह ने नक़ल किया है, वो फरमाते हैं कि एक शख्स का इंतकाल हो गया, उसका छोटा सा बच्चा था, वो इंसान गुनहगार था, अजाब कब्र में मुब्तला था। एक दिन अचानक उससे अजाब कब्र हटा दिया गया, किसी देखने वाले ने देखा और मालूम किया तो पता चला अल्लाह की तरफ से एक ख़बर मिली कि इसके बच्चे ने आज मकतब में जाकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा है। उसका बच्चा तो ज़मीन पर अल्लाह का नाम ले और अल्लाह उसको अजाब कब्र में मुब्तला करे नहीं हो सकता, अल्लाह ने उसकी बरकत से उसको अजाब कब्र से महफूज फरमाया। तो ये अल्लाह के नाम के बरकात, इस नाम को सीखना है, यकीन के साथ पढ़ना है। अजमत और यकीन जितना होता है उतना इसकी तासीर बढ़ती चली जाती है, बार बार इसको रटना है। चुनांचे यकीन के साथ जब ये नाम पढ़ा जाता है तो उसके क्या फ़ायदे होते हैं। चुनांचे रिवायत में एक वाकिया है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गज़वे से, एक जंग से वापस तशरीफ़ ला रहे थे, रास्ते में एक जगह पड़ाव डाला आराम करने के लिए। सहाबा भी अलग अलग जगहों पर दरख्तों के साये में आराम करने लगे। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी तलवार मुबारक निकाल कर दरख्त के ऊपर लटका दी, क्या आराम कर रहे थे, तलवार की भी ज़रूरत नहीं थी तो उसको वहाँ लटका दिया और आप नीचे आराम फरमा रहे थे। दुश्मन आपकी ताक में लगा हुआ था, उसने मौका गनीमत समझा कि अकेले हैं, कोई नहीं है, सो भी रहे हैं। चुनांचे वो आया और उसने वो तलवार सौंपी और उसके बाद आपको जगाया और फरमाया कि मैं यमनाउका मिन्नी या मोहम्मद, ए मोहम्मद बताओ अब कौन तुम्हें मुझसे बचा सकता है, तलवार मेरे हाथ में है, बस अभी एक झटका दूंगा और तुम्हारा सर तन से जुदा हो जाएगा, बताओ कौन तुम्हें मुझसे बचा सकता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े इत्मीनान की कैफियत में जवाब दिया अल्लाह। ये लफ्ज़ आप अलैहिस्सलाम की ज़बान मुबारक से निकलना था, उसके कानों पर पड़ना था कि उसके बदन पर कपकपी तारी हो गई, लर्जा तारी हो गया, उसके हाथ से तलवार छूट गई। आप अलैहिस्सलाम ने वो तलवार उठाई और फिर फरमाया कि अब बता तुझे मुझसे अब कौन बचाए। जाहिर है उसका तो अल्लाह पर ईमान नहीं था, वो क्या जवाब देता। आप अलैहिस्सलाम ने उसको माफ़ कर दिया, बाद में वो ईमान में दाखिल हुए। बहरहाल बताना ये है कि वो नाम जिस यकीन के साथ, जिस अजमत के साथ निकला और उसने वो असर करके दिखाया जो हमारे सामने है। एक और वाकया मंसूर हल्लाज का किताबों में जिक्र किया गया है कि उन्हें जंजीरों में जकड़ दिया गया था। उस मौके पर उन्होंने एक मरतबा ज़ोर से जो कहा अल्लाह तो सारी जंजीरें टूट गई
ये लफ्ज़ अल्लाह की तासीर थी, शायद हम जैसों को समझ में ना आ सके, लेकिन हमारे पास वो यकीन नहीं है, हमारे दिलों में वो अज़मत नहीं है, हमारे दिलों में वो मोहब्बत नहीं है। उनके दिलों में अल्लाह की अज़मत और मोहब्बत इतनी उतरी हुई थी कि उससे बड़ा भी और कुछ हो जाए तो कोई ताज्जुब की बात नहीं है। उन्होंने एक मर्तबा ज़ोर से कहा अल्लाह, लेकिन उसमें वो ताकत थी, वो कैफियत थी, वो कुव्वत थी कि जिसकी वजह से वो जंजीर टूट गई। अल्लामा इकबाल ने इसी को कहा, ग़ुलामी में न काम आती है तदबीरें न शमशीरें, ग़ुलामी में न काम, ग़ुलामी में काम आती है न तदबीरें न शमशीरें, जो हो ज़ौक़े यकीन पैदा तो कट जाती है जंजीरें। अगर यकीन पैदा हो जाए तो फिर लफ्ज़ अल्लाह में वो तासीर है कि वो जंजीरों को तोड़ देती है। रिवायतों में है जब आग कहीं लग जाए अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर का जिक्र किया जाए, अल्लाह ताला उसकी तासीर से आग को बुझा देते हैं। यकीन हो, मैदान जंग में जो नारा लगाया जाता है वो अल्लाहु अकबर होता है, इस नाम में वो तासीर है। काश के मज़ान कहने वाले इस यकीन के साथ, इस दर्द दिल के साथ अल्लाहु अकबर कहें, कायनात बदल सकती है, लोगों के दिल बदल सकते हैं। इसलिए इस नाम का तीसरा हक और तकाजा ये है कि उसकी अजमत अपने दिलों में बिठाई जाए। और चौथा तकाजा उलमा फरमाते हैं कि इस नाम का तकाजा और वजीफ़ा हमारे लिए ये है कि हम कसरत से लफ्ज़ अल्लाह का जिक्र करते रहें, अल्लाह का नाम कसरत से लेते रहें। तन्हा लफ्ज़ अल्लाह का जिक्र भी हमारे यहाँ सही है, जायज़ है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया क़द अफलह मन तज़क्का वज़कर इस्मा रब्बिही फ़सल्ला, कामयाब हो गया वो आदमी जिसने अपने नफ्स को पाकीज़ा बनाया और उसने अपने रब का नाम जिक्र किया। रब का नाम क्या है आप किसी से भी पूछ लीजिए, रब का नाम अल्लाह है। लिहाजा लफ्ज़ अल्लाह का जिक्र ये अजीब तासीर रखता है दिलों की तब्दीली में और मामलात के हल करने में, इसलिए कि नाम ऐसा है, कल मैंने जिक्र किया था जितने सिफाती नाम हैं वो तमाम के तमाम नाम इस नाम में शामिल हैं। जो आदमी लफ्ज़ अल्लाह कहता है गोया वो अल्लाह के तमाम सिफाती नाम भी साथ में लेता है। और जब हम दुआ में कहते हैं अल्लाहुम्मा, ये अल्लाह के साथ जब मीम लग जाती है तो उलमा फरमाते हैं कि अल्लाहुम्मा कहने वाला अल्लाह को उसके तमाम नामों के साथ पुकारता है। इसलिए कि मीम का लफ्ज़ अरबी में जमा के लिए, बहुवचन के लिए आता है। जब अल्लाहुम्मा कहता है तो उसमें ये माना भी शामिल है कि अल्लाह के जितने नाम हैं जलाली जमाली, उन तमाम नामों के साथ हम अल्लाह को पुकारते हैं। तो कसरत ज़िक्र भी अहतमाम करें, लफ्ज़ अल्लाह का जिक्र करें। रही बात वजीफ़ों की, आम तौर पर अस्माए हुस्ना की शरह में लोग वजीफ़े बयान करते हैं कि नाम इतनी मरतबा लिया जाए और फिर जो हाजत मांगी जाए वो पूरी होती है। अगर इस नाम का सही माना समझ लिया है और अजमत दिल में पैदा हो गई, और अजमत पैदा करने के लिए एक सबब कसरत तकरार भी है, यानी कसरत से जब एक नाम लिया जाता है, ध्यान के साथ लिया जाता है, तो उसका माना दिल में रासिख और जागुजी हो जाता है, मजबूत हो जाता है, फिर वो दिल की कैफियत बनती है, फिर वो ही नाम इसमें आज़म बन जाता है। इसलिए जब भी कोई हाजत हो अल्लाह का ये मुबारक नाम, जितनी अल्लाह तौफीक दे, मैं कोई तादाद और गिनती बयान नहीं करता, जितनी अल्लाह तौफीक दे, ध्यान के साथ, अजमत से, मोहब्बत के साथ, यकीन के साथ इस नाम को लेकर अल्लाह को पुकारें और फिर अल्लाह से दुआ करें, इंशाअल्लाह ज़रूर दुआएं कबूल होगी। क्यों ना हो, कोई आदमी अगर अल्लाह, अगर कोई आदमी किसी बड़े इंसान को उसके नाम के साथ पुकारे, तो उसके नाम के साथ पुकारने की वजह से एक मरतबा पुकारे, बच्चा अगर अपने बाप को एक मरतबा, अब्बा दो मरतबा, तीन मरतबा, चार मरतबा पुकारता रहे, सख्त से सख्त दिल भी पिघल जाता है, तो अल्लाह तो अरहमुर राहिमीन है। जब कोई आदमी अल्लाह के सबसे मुबारक नाम से, सबसे प्यारे नाम से, सबसे अजीम नाम से उसको पुकारेगा, तो क्यों अल्लाह तबारक व तआला उसकी हाजतें पूरी नहीं फरमाएंगे। मोहब्बत के साथ नाम लेकर तो देखें कैसी इसमें चाशनी है, कैसी मिठास है। अल्लाह ताला हम सबको इस नाम की बरकत अता फरमाए, इसके मानी व मफाहिम को हमारे दिलो दिमाग में रासिख फरमा दे। अल्लाह ताला पूरी ज़िंदगी अपना नाम लेने की तौफीक अता फरमाए, अपने नाम को रटने की तौफीक दे। हम इस नाम के दीवाने बने, हम इस नाम के शहदाई बने, इस नाम के साथ हमें एक ख़ास ताल्लुक़ पैदा हो और इस नाम की अज़मत अल्लाह हमें अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك।